हेलो गाइस, वेलकम टू स्पेशल एजुकेशन। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता है कि चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन क्लर्क का और स्टेनोटाइपिस्ट का रिजल्ट आ चुका है। तो अब आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन क्लर्क का जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें क्या पैटर्न होगा, जो जो भी आपके डाउट्स है, कमेंट्स आए थे, उन सब के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो कमेंट आया था, लोगों ने पूछा था कि सर जो बैक स्पेस है वो अलाउ होगा या नहीं होगा। ठीक है, तो दोस्तों बैक स्पेस आप लोगों का अलाउ होगा। ठीक है, याद रखना। लेकिन एक चीज़ याद रखना, मान लो कोई वर्ड है, उसके बाद एक स्पेस है, फिर दूसरा वर्ड स्टार्ट हो रहा है, तो आपने बैक स्पेस 2 बार प्रेस कर दिया। ठीक है, गलती से आपसे 2 बार प्रेस हो गया तो वो आपकी एरर मानी जाएगी। ठीक है, तो बैक स्पेस एक बार है तो आपको एक बार ही उसको प्रेस करना है। 2 बार प्रेस करोगे तो वो आपकी एरर मानी जाएगी। ठीक है, एक चीज़ का ध्यान रखना। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि 35 वर्ड पर मिनट इन्होंने आपकी स्पीड मांगी है, और आपको दोस्तों 10 मिनट दी जाएगी। 10 मिनट में 35 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड मांगी है। ये इजी नहीं है दोस्तों, इसको इजी मत समझना। कुछ लोग तो काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस होगी, लेकिन इसको इजी मत समझना। और जो आपका टेस्ट होगा वो आपका कंप्यूटर पे होगा। ठीक है, आपको एक पेपर दिया जाएगा, इस पेपर से आपको कंप्यूटर पे टाइप करना होगा। ठीक है, और कहाँ से आपको, लास्ट वीडियो के लास्ट में मैं आपको लोगों को बताऊंगा कि आप लोग को प्रैक्टिस कहाँ से करनी है। ठीक है, तो आपको पेपर टू कंप्यूटर टाइप करना, और कंप्यूटर में आपको जो सॉफ्टवेयर मिलेगा वो उनका खुद का डिज़ाइन किया हुआ सॉफ्टवेयर होगा। ठीक है, चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन का जब आप एग्जाम देने जाओगे तो जो सॉफ्टवेयर होगा वो उनका खुद का डिज़ाइन किया होगा, उस सॉफ्टवेयर पर आप लोगों को टाइप करना होगा। ठीक है, तो प्रैक्टिस कहाँ से करनी है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। इसके अलावा जो बहुत सारे लोगों को डाउट है कि इसमें जो मैं बात करूँ चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन क्लर्क की, इसमें दोस्तों आप लोगों की परसेंटेज एरर नहीं है। ठीक है, चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन में क्लर्क में आपकी परसेंटेज एरर नहीं है, ये चीज़ ध्यान रखनी है। इसके अलावा आपको याद रखना कि जो आपकी स्पीड मेज़र की जाएगी वो कैसे मेज़र की जाएगी, इसका एक फॉर्मूला दिया हुआ इन्होंने, इसके अकॉर्डिंग आपकी स्पीड मेज़र की जाएगी। लाइक मैं आपको बताऊँ, नंबर ऑफ स्ट्रोक्स डिवाइडेड बाय 5 स्ट्रोक्स पर मिनट माइन इंटू में 10, और जो आपकी माइनस में मिस्टेक्स है वो। ठीक है, इसको मैं आपको फॉर्मूला बताता हूँ। लाइक आप लोगों ने 2000 स्ट्रोक किए, ठीक है, टाइप किए, ठीक है, 2000 स्ट्रोक आप लोगों ने प्रेस किए, डिवाइडेड बाय क्या था आपका 5 स्ट्रोक्स पर मिनट इंटू 10। अब इसको आप सोल्व करोगे तो कितना आएगा 40, मतलब 40 वर्ड्स आप लोगों की, 40 वर्ड्स पर मिनट आप लोगों की स्पीड आ गई। लेकिन आप लोगों ने माइनस में, आपको पता है फॉर्मूला मैंने आपको बताया था कि माइनस में आप लोगों को मिस्टेक भी करनी है। तो 40 वर्ड्स पर मिनट में आप लोगों ने मान लो 10 गलतियां कर दी, जितना भी टाइप किया, तो आपकी जो नेट स्पीड काउंट होगी वो 30 वर्ड्स पर मिनट काउंट होगी। ठीक है, इस हिसाब से आप लोगों की स्पीड कैलकुलेट होगी। ठीक है, तो सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी। डबल स्पेस प्रेस नहीं करना, एरर मानी जाएगी। बैक स्पेस आप लोगों का अलाउ है, लेकिन जितनी बार भी आप गलत टाइप करोगे फिर बैक स्पेस दबाओगे तो आपका टाइम वेस्ट होगा और कुछ नहीं है। और स्पीड आपकी 35 वर्ड पर मिनट है, 10 मिनट का टाइम दिया जाएगा। पेपर टू कंप्यूटर आप लोगों का होगा, और जो आपके कंप्यूटर पे होगा वो उनका खुद का सॉफ्टवेयर डिज़ाइन किया होगा, उस सॉफ्टवेयर पर आप लोग को टाइप करना होगा। ठीक है, इसके अलावा अब बात करते हैं कि आप लोग को प्रैक्टिस कहाँ से करनी है। तो दोस्तों आप लोगों को नोट पैड पर प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, आप लोग को नोट पैड पर प्रैक्टिस करनी है। पैराग्राफ मैं आपको मटेरियल प्रोवाइड करा दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना सेम पैटर्न पर। ठीक है, तो वहाँ से आप जाके डाउनलोड कर लेना, उसका प्रिंट आउट निकाल लेना। उस पेपर से आपको नोट पैड पर, ठीक है ना, नोट पैड पर आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है, MS ऑफिस पर नहीं करनी। इस चीज़ का ध्यान रखना, क्यों नहीं करनी वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। अगर आप MS ऑफिस में प्रैक्टिस करोगे तो दोस्तों, तो उसमें जो आपकी स्पेलिंग मिस्टेक्स होती है वो लाइन आ जाती है ना, और जो भी आप छोटी मोटी गलती करते हो, वर्ड छोटा लिख देते हो तो स्पेस देते हो तो अपने आप कैपिटल हो जाता है फर्स्ट वर्ड, तो ये MS ऑफिस में ऑटोमेटिक हो जाता है। लेकिन इस चीज़ से आप लोग को बचना है, तो आप लोग को नोट पैड में करना है, ताकि आप लोग को आपकी गलती पता लग जाए। मान लो आपने वर्ड टाइप कर लिए सारे नोट पैड में, उसके बाद आपको नोट पैड से पूरा मटेरियल कॉपी करना है और उसको MS वर्ड में पेस्ट कर देना है। उसके बाद जब आप उसको MS वर्ड में पेस्ट करोगे तो आप लोग को अपनी सारी डिटेल्स देखनी है। कैसे देखनी है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ, एक सेकंड। ये आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रहा है। ठीक है, आपने MS वर्ड पहले नोटपैड में टाइप किया, कॉपी करके MS वर्ड में आपने पेस्ट कर दिया, तो यहाँ पे आपको एक टैब दिखेगा, रिव्यू टैब। ठीक है, इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये खुल जाएगा, और इस पर क्लिक करने के बाद आपको ये लिख रहा है ABC वर्ड काउंट, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये पेज खुल जाएगा, एक सेकेंड। तो आपके सामने ये आ जाएगा कि आपने कितने पेजेस टाइप किए, कितने वर्ड टाइप किए, कितने कैरेक्टर टाइप किए विद स्पेसिस और विद नो स्पेसिस, ये सब आपके सामने आ जाएगा। कितने पैराग्राफ टाइप किए और कितनी लाइंस टाइप की। ठीक है, ये सब आपके सामने आ जाएगा, पूरा का पूरा डिटेल्स आ जाएगी, पूरा वर्ड काउंट्स आ जाएगा, कहने का मतलब। तो आपको वर्ड पैड में आपको उस नोट पैड में टाइप करना है, और आपको MS ऑफिस में इसको पेस्ट करना है। उसके बाद आपको रिव्यू टैब में जाके सारी डिटेल्स देखनी है। ठीक है, और आपको प्रैक्टिस के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से PDF डाउनलोड करना है, उसका प्रिंट आउट निकालना और प्रैक्टिस करना है। ठीक है, सो
यही थे आपके सारे डाउट्स, और इसके अलावा भी आप लोगों के कोई और डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कर सकते हो। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, और जो भी कैंडिडेट्स पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।